नमस्कार, मैं मनोज कुमार। स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप बहुत ज्यादा सूखी खांसी से परेशान हैं तो मार्केट से लाइए रेस कफ डीएस कफ सिरप। यह एंटी एलर्जिक भी है, आपके गले में दर्द है उसमें भी काम करता है, और ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी में भी बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, इस सिरप में डेक्स्ट्रोमेथार्पेन 10 mg में क्लोरफेनामाइड 2 mg के फार्मूले मिला होता है। एडल्ट लोग इसे 5-5 ml 4 बार ले सकते हैं, और 6 साल से कम के बच्चे इसे 2.5 ml 4 बार ले सकते हैं, और लगभग 2 से 6 से के नीचे हैं तो 1.25 ml दिन में 4 बार इसे ले सकते हैं। शेड्यूल यस ड्रग दवा है दोस्तों, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे इसे खरीदा और बेचा जा सकता है। आइए हम बात करते हैं कंपनी वाले बनाने वाले और बेचने वाले कंपनी के नाम के बारे में। दोस्तों, HSN बायोटेक इसे बनाती है और सिप्ला कंपनी इसे बेचती है। मार्केट्स में लगभग 141 रुपए इसका मार्केट प्राइस है। दोस्तों, सूखी खांसी की बहुत ही अच्छी लाजवाब दवा है और बहुत ही असरकारक है। अगर आप परेशान है तो मार्केट से लाइए रेस कफ डीएस कफ।